अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आदिल आज आपके लिए लाया हूँ सिंपल रेसिपी जो कोरोना के टाइम में बहुत इस्तेमाल वाली चीज़ है। जैसा कि लोगों को होता है गले में खराश, इधर कुछ अटकना, इधर कुछ ब्लॉक होता है, लोगों को लगता है ऐसा ब्लॉक होता है, सोना तकलीफ होती है, खांसी आती है, लोग समझते हैं ये कोरोना है, मगर ये कोरोना नहीं होता है। हमें सर्दी अटकती है, बारिश का टाइम चल रहा है, सर्दी होती है, सर्दी अटकती है, ठंडा पानी पीते हैं। इसके लिए मैं आज बताने वाला हूँ मैं क्या बनाने वाला हूँ। तो इस रेसिपी का नाम है कच्चे प्याज का काढ़ा। आओ देखते हैं इंग्रेडिएंट्स। तो इसमें लगता है फ्रेंड्स 2 कच्चे प्याज मीडियम वाले, 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून काली मिरी और 1 छोटा टीस्पून अजवाइन। और ये हमारा पानी। पहले हम प्याज कूट लेंगे। जो 2 प्याज काटे थे हमने, बारीक बारीक नहीं करना है, बड़े बड़े रखना। अब हम लोग डालेंगे काली मिरी और साथ में अजवाइन भी, और अच्छे से कूट लेंगे फिर से। हमारे इंडियन किचन में से बहुत रेसिपी है जो हमारे तबीयत के लिए अच्छी है, फिर भी हम गोलियों पे डिपेंड रहते हैं, पूरी तरीके से गोली पे डिपेंड रहते हैं। अभी हमने इसको कूट लिया है, तो अभी हम क्या करेंगे आदि? अब इसको हम डाल लेंगे इसमें और पानी में उबालेंगे। पानी में उबालेंगे अच्छे से कूट लिया। अब हम पानी उबाल लेंगे। अब पानी उबाल लेंगे। और आप लोग सोच रहे रहेंगे मैं कच्चा प्याज क्यों लिया। कच्चे प्याज में जो बात है, कच्चा प्याज में एंटीबायोटिक है, एंटीवायरल है, वो सबको नहीं पता है। कच्चे प्याज में जो वो है ना, क्या बोलते हैं, खूबी है ना, वो किसी चीज में नहीं है, बहुत चीजों में प्याज इस्तेमाल होता है। उसमें एंटीबायोटिक, और हमने हल्दी भी ले लिया है उसमें, और हल्दी में एंटीबायोटिक है ऑफ कोर्स। इसके लिए मैंने कच्चा प्याज कूट लिया और काली मिर्च। तो ये हल्दी आपने अभी डाला, मिक्स नहीं किया, तो शायद आप उबलने के पानी में डालेंगे। उबलने के बाद ओके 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 ओके। इस कोरोना में फ्रेंड्स, डर सबसे बड़ी बीमारी है। पैनिक हो जाना, लोग कोरोना होगा तो पैनिक होते, लोग समझते इधर खराश हो रहा है, हमें कोरोना हो गया। इम्यूनिटी कमजोर पड़ जाती है। जब हम डरना चालू करते हैं ना, तो हमारी इम्यूनिटी काम करना बंद कर देती है। इंसान घबराहट होना चालू हो जाता है। इंसान सोचता है हमें कुछ हो गया है, मगर ऐसा कुछ नहीं रहता। पैनिक नहीं होना है। मालूम है आप सबको, ये पुरानी कहावत है, जो डर गया वो मर गया। ऐसा डरना नहीं चाहिए। जो घर का है वो सब इस्तेमाल करना चाहिए। विटामिन सी खाना चाहिए प्रॉपरली, बाहर जाके हाथ सब सैनिटाइज करना चाहिए, प्रॉपर नहाना चाहिए। आप समझते कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, होने के बाद फिर डर जाते, और डरने के बाद फिर पता है आपको मर जाते डायरेक्ट। क्या बात है, आदिल भाई ने स्लोगन बोला, ये स्लोगन याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो डर गया वो मर गया। इसलिए डरना नहीं चाहिए और भाप लेना चाहिए गर्म पानी का। मैं उसका आगे चल के वीडियो में बताऊंगा उसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। अब हमारा पानी उबल आ चुका है, अब हम डाल लेंगे ये। पानी उबल आ गया है। अब हम हल्दी भी डाल लेंगे इसमें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको।
देखिए फ्रेंड्स, कितना सिंपल रेसिपी था, यूं बन गया हमारा रेसिपी। देखिए कितना वो था रेसिपी। सब ऐसे ट्राई करना घर पे। सब समझते इसमें कुछ नहीं रहता, मगर इसमें बहुत फायदा रहता है। और ये टाइम में तो बहुत इस्तेमाल होता है। डरना नहीं चाहिए फ्रेंड्स, डर के काम नहीं लेना चाहिए हमेशा। और ये टाइम में तो डर के काम लेना मत। अब हमारा काढ़ा उबल चुका है, अच्छे से उबल रहा है। अब हम इसको ग्लास में निकाल लेंगे। अब हम इसको गिलास में निकाल लेंगे हम। ये जो प्याज की पंखुड़ियां हैं वो हमारे बीच बीच में जाली में आती रहेगी। आपको इसे हटाना है और फिर उतारना है। ओके फ्रेंड्स, अब हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। ध्यान रखिएगा, घर पे रहना, स्टे सेफ और पैनिक मत होइएगा। फिर से एक बार बोल रहा हूँ, पैनिक मत होना। और देखो हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। होम रेमेडीज का फायदा उठाइएगा फ्रेंड्स, और ऐसे रेसिपी देखते रहना। मिलता हूँ अगले रेसिपी के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। अल्लाह हाफिज।